एक बार शेरू देर रात अपने घर लौट रहा था। रास्ते में उसने किसी के रोने की आवाज सुनी। आवाज सुनकर वह रुक गया और मदद करने के इरादे से उस आवाज की ओर बढ़ने लगा। चलते चलते शेरू एक पुराने सलून के पास पहुंच जाता है। सलून का दरवाजा थोड़ा खुला था और अंदर से धीमी रोशनी झांक रही थी। शेरू ने हिम्मत करके अंदर कदम रखा। वहाँ उसे एक गंजी चुड़ैल कुर्सी पर बैठी रोती हुई दिखी। शेरू ने डरते हुए पूछा, तुम क्यों रो रही हो? चुड़ैल ने कहा, मुझे मेरे बाल वापस चाहिए, क्या तुम मेरी मदद करोगे? शेरू ने सहमते हुए कहा, कैसे? चुड़ैल ने एक खतरनाक मुस्कान के साथ जवाब दिया, अपने बाल देकर। उसके बाद सैलून से शेरू की तेज चीख सुनाई दी। उस दिन के बाद शेरू लापता हो गया।